बचपन भी क्या कमाल का था। रात को चादर ओढ़ कर सोचते थे भूत अब कुछ नहीं कर पाएगा। दारू पीने के बाद सबसे ज्यादा बोली जाने वाली डायलॉग, तू मेरा भाई है, गाड़ी आज तेरा भाई चलाएगा, मैं तेरी दिल से इज्जत करता हूँ, ये मत समझ कि मैं पीकर बोल रहा हूँ, तू बोल क्या चाहिए, तेरे लिए तो जान भी हाजिर है, और सबसे मजेदार, कल से दारू बंद। अच्छा। एक लड़का अपनी पड़ोस की आंटी को घर छोड़ने गया। घर पहुंचने पर आंटी बोली, बेटा रात बहुत हो गई है, तू अंदर गुल्लू के साथ उसके कमरे में सो जा। लड़का बोला, नहीं आंटी, मैं यही सोफे पर सो जाऊंगा। लड़का वही सोफे पर सो गया। सुबह एक बेहद ही सुंदर लड़की चाय लेकर आई। लड़के ने पूछा, आप कौन? लड़की बोली, मैं गुल्लू, और आप कौन? लड़का बोला, और मैं साला उल्लू। एक बार सलमान खान और शाहरुख खान बात कर रहा था। सलमान खान ने कहा, ऐसा कोई जगह नहीं जहां मैं गया नहीं। शाहरुख खान हंसते हुए कहा, कभी ससुराल गया है?